दोस्तों नमस्कार, मेरा YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे, अगर आपको 2-4-5 दिन से सर्दी खांसी बुखार हो रहा है तो आप डॉक्टर के यहाँ जाते हैं। डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट देता है या इस तरह का पेशेंट मेरे पास आता है, हम उसको क्या ट्रीटमेंट देते हैं इसके बारे में बताएंगे। दोस्तों नंबर 1 में आप देख रहे हैं फेब्रेस प्लस 10 टेबलेट लिखा हुआ है। 1:2 यानी एक सुबह है लिवोसेटियम 5 टेबलेट 1:1 यानी आपको रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद जब सोने जाइएगा तभी खाइएगा। और चौथा हो गया जोलो 20 ml 10 कैप्सूल 1:2, एक सुबह नाश्ता से पहले एक रात में खाना खा सकते हैं। आखिर हो गया रोस्ट कप सुबह 10 बजे शाम खाना है। इससे आपको खांसी सर्दी बुखार में राहत मिलेगा। एकदम गारंटी है आप ठीक हो जाएंगे। नॉर्मल ये 18 साल के ऊपर के लोगों के लिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटे भी बजा दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।